वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। आपको तो पता था मेरे फीमेल फिंचेस केस से उड़ गए थे। अभी सिर्फ मेरे पास एक फीमेल बची थी, रिमेनिंग 6 मेल थे और इसीलिए मैंने कल बर्ड मार्केट से कुछ फीमेल्स खरीद कर लाया। ये कल मैं बर्ड मार्केट से ख़रीद कर लाया था, 6 फीमेल्स है। अभी मैं इनको 1-2 दिन अलग रखूँगा, क्योंकि जब अपन बर्ड मार्केट से लाते हैं, अगर इनमें कोई वायरस वगैरह है तो अपने बर्ड्स भी बीमार हो सकते हैं। इसीलिए इनको 1-2 दिन सेपरेट रखने के बाद बड़े केज में इनको शिफ्ट कर दूँगा। ये देखिए कितने खूबसूरत है, यूनिक कलर है एकदम। सारे फीमेल्स, 6 फीमेल्स। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।